बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि जो साउंड है माइक कंप्यूटर का, उसको आपने एडजस्ट करना हो तो आप यहाँ पे सर्च में आएंगे। तो सर्च में आके आप यहाँ लिखेंगे कंट्रोल पैनल। कंट्रोल पैनल, जब आप यहाँ कंट्रोल पैनल लिखेंगे तो ये आपके सामने इस तरह से शो हो जाएगा। अब आपने इसको ओपन पे क्लिक करना है। जब आप ओपन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने बहुत सारी ऑप्शंस आ जाएंगी। इनमें आपने साउंड पे आपने देखना है कि साउंड की ऑप्शन आपके सामने कहाँ पे मौजूद है। ये फर्स्ट कॉलम में तो ये साउंड लिखा हुआ है, आपने इस पर क्लिक करना है। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह से बार ओपन हो जाएगी। अब देखिए हमने लिखा हुआ है प्ले बैक रिकॉर्डिंग साउंड कम्युनिकेशन। आपने ये जो स्पीकर का ये जो नज़र आ रहा है आपको, ये टेक इसका मतलब ये हमारा एडजस्ट है। आपने इस पर डबल क्लिक करना है। जब आप डबल क्लिक करेंगे तो डबल क्लिक करने से आपके सामने ये आ जाएगी ऑप्शन। ये देखें आपके सामने ऑलरेडी पहले ये थी स्पीकर HP। आपने इस पर डबल क्लिक किया तो ये नई ओपन हो गई। अब यहाँ देखें लिखा हुआ है जनरल, लेवल, एडवांस, स्पेशल साउंड। आपने लेवल पे क्लिक करना है। जब आप लेवल पे क्लिक करेंगे तो ये देखें आपके सामने स्पीकर और HP। यहाँ पे आप इसके लेवल को एडजस्ट कर सकते हैं यहाँ से, ठीक है। जैसे कम ज़्यादा, अब यहाँ पे फुल करना तो ये 100 पे आप इसको ले आए, ठीक है। या आप एडवांस में देखेंगे तो ये मज़ीद आपको डिटेल देता है। हमने इसको यहाँ पे ऐसे किया, आपने इसको करके इस तरह फुल, तो आपने ओके पे क्लिक कर देना है। ओके क्लिक कर इसको भी ओके कर दें तो इस तरह से आपका ये माइक जो है यहाँ से एडजस्ट हो जाएगा। इसको आपने बंद कर देना है। इसके अलावा अगर आपका माइक ऑलरेडी आपका वर्किंग में है, चल रहा है, तो फिर आपने ये जो आपको इस तरह से नज़र आ रहा है पार, यहाँ लिखा हुआ शो हिडन आइकन, यहाँ क्लिक करना है। यहाँ क्लिक करेंगे तो ये देखें आपको ये माइक नज़र आ रहा है, इस पर आप क्लिक करें। जब आप इस पर डबल क्लिक करेंगे तो खुल जाएगा। आप इसको ये देखें यहाँ से भी कम ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आपने इसको वैसे माइक बंद करना हो तो यहाँ क्लिक करें तो ये देखें माइक ऑफ हो गया। यहाँ पे क्लिक करें, यहाँ से ऑन हो गया। ये कम ज़्यादा आप यहाँ से भी कर सकते हैं। लेकिन अगर आपने माइक को एडजस्ट करना है, उसकी डिटेल में जाना है, फिर आपको कंट्रोल पैनल से जाकर ही करना पड़ेगा। थैंक यू। अल्लाह हाफिज़।